एक जगुआर शिकार की तलाश में निकला है। तभी उसकी नजर तालाब में मौजूद एक मगरमच्छ पर पड़ती है। जगुआर एक शातिर शिकारी है और अपने कदमों को काफी धीमे से आगे बढ़ाता है, जिससे शिकार को उसके आने का एहसास भी नहीं होता। पानी में तैरते मगरमच्छ को भी जगुआर के आने का अंदेशा नहीं होता और वो पानी में घूमता रहता है। मगरमच्छ पर जैसे ही जगुआर का हमला होता है, मगरमच्छ भी पलटकर उस पर अटैक करने में लग जाता है। कुछ ही देर में लड़ाई खूनी संघर्ष बन जाती है और दोनों जानवर एक दूसरे को मारने की कोशिश में लग जाते हैं। जगुआर अपने जबड़े से मगरमच्छ को कसकर पकड़ लेता है, तो वहीं मगरमच्छ अपने शिकार को पकड़कर डेथ रोल करने लग जाता है। बहुत देर तक चली इस लड़ाई में जगुआर की जीत होती है।